इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये पावर केबल इसकी मैं प्लग इन करता हूँ। ये पावर केबल प्लग इन की है इसकी, तो ये ऑटो पावर ऑन हो गया। ये चेक कर रहे हैं, लाइट इसकी ऑन है ग्रीन कलर की, लेकिन स्क्रीन के ऊपर इसका डिस्प्ले जो है वो शो नहीं हो रहा। इसी प्रॉब्लम में ये पीसी हमें रिपेयरिंग के लिए आया है कि पावर ऑन हो जाता है लेकिन स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले नहीं शो होता। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये HP का पीसी है, HP कॉम्पैक्ट है प्रो 4300 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये पावर केबल इसकी मैं प्लग इन करता हूँ। ये पावर केबल प्लग इन की है इसकी, तो ये ऑटो पावर ऑन हो गया। ये चेक कर रहे हैं, लाइट इसकी ऑन है ग्रीन कलर की, लेकिन स्क्रीन के ऊपर इसका डिस्प्ले जो है वो शो नहीं हो रहा। इसी प्रॉब्लम में ये पीसी हमें रिपेयरिंग के लिए आया है कि पावर ऑन हो जाता है लेकिन स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले नहीं शो होता। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। इसके लिए इसको ओपन करते हैं। इसके लिए ये बोर्ड आ गया हमारे सामने, तो ये पावर केबल उतार लेंगे। सबसे पहले इसका जो मेन चीज़ है वो सीमोस है, ये सीमोस उतार लेंगे इसका। ये सीमोस बाहर आ गया। अभी ये दोनों रैम्स इसकी जो है ना उतार लेंगे। रैम्स उतर गई हैं इसकी दोनों। अब रैम को वेरीफाई कर लेंगे, ये स्लॉट साफ़ कर लेंगे। पहले रैम चेक कर लेंगे, कई दफ़ा रैम के अंदर कार्बन वगैरह आ जाता है जिसकी वजह से प्रॉब्लम आती है। तो चलें इसकी सफाई कर लेते हैं। पहले ये स्लॉट इसकी साफ़ कर लेंगे प्रॉपर। तो ये वैसे ये इसके PF जो है ना ये भी ख़राब हुए हुए हैं, ये रैम के ही हैं। अभी ये रैम साफ़ किया हमने, तो ये रैम जो है ना लगाएंगे इसको स्लॉट में। तो अभी इसको जो है ना लगाते हैं केबल्स वगैरह। पावर केबल प्लग इन करते हैं इसकी। ये ऑटो ऑन हो गया अभी, क्योंकि अभी सीमो सामने उतारा हुआ है इसका। सीमो से उतारे हैं तो फिर ये ऑटो ऑन होता है। थोड़ा सा वेट कर लेंगे, क्योंकि अभी स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले वगैरह नहीं है इसका। सेम कंडीशन है अभी फ़िलहाल, ठीक है। तो ये ओपन कर लेंगे। अब इसका प्रोसेसर जो है अभी हीट सिंक इसका ओपन कर लेंगे। फिलहाल जी हीट सिंक ओपन हो गया इसका। ये प्रोसेसर इसका निकाल लेंगे। प्रोसेसर तकरीबन साफ़ है, कार्बन वगैरह नहीं है, लेकिन चलें इसको साफ़ करके दोबारा फिर लगाते हैं। जी ये प्रोसेसर लगाया है, लेकिन सेम कंडीशन है उसी तरह। ये PF इसके जो है ना ये ब्लास्ट हुए हुए हैं, तो ये PF की वजह से ही डिस्प्ले जो है ना नहीं आ सकता, क्योंकि ये रैम के पास है, रैम के ऊपर ही लगे हुए हैं। ये इसके PF जो कैपेसिटर लगे हुए हैं इसको चेंज करेंगे, तो उसके लिए ये बोर्ड निकालेंगे बाहर पहले, ठीक है। टोटल बोर्ड निकालेंगे बाहर, इसका स्क्रीन वगैरह ओपन करके सारे। नहीं जी ये बोर्ड आ गया बाहर इसका। तो वो इसके PF करते हैं चेंज, ठीक है। ये वाले दो PF हैं इसके, ये लगे हुए हैं 1800 UF 6.3 वोल्ट के कैपेसिटर हैं ये। इसको चेंज करेंगे जी। बिस्मिल्लाह, ये कैपेसिटर इसके चेंज किए हैं, ठीक है। तो अभी जो है ना इसको मदरबोर्ड को पैक करेंगे। पुराने कैपेसिटर इसके ये पड़े हुए हैं, ठीक है दोनों। अभी ये बोर्ड पैक करते हैं, फिर इंशाल्लाह चेक करते हैं इसको। जी बिस्मिल्लाह जी ये पैक हो गया। तो ये डिस्प्ले इसका आ गया, बिल्कुल ओके हो गया। अब इसकी विंडो वगैरह रन कर लेंगे। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।